आज जो मैं भाषा का प्रयोग करने जा रही हूँ सबके लिए क्षमा प्रार्थी हूँ आप लोगों से। काहे कि ये सरकार मुझे बोलने पे मजबूर कर दी है। झूठा चुट्टा सरकार ने जहाँ जहाँ इसका सरकार है बेरोजगार का एकदम बीमार लगा के रख दिए हुआ है। अरे तू इतना ही सही है तो जलवायु कार्यकर्ता जो लद्दाख में है सोनम वांगचुक, उस पर तू आर्टिकल 22 धारा लगाया कि ताकि 3 महीना तक वो जेल में रहे। यहाँ आंदोलन होने से पूर्व ही तू डिटेक्ट कर लेता है छात्र नेता को, और जो टीचर आने वाले रहते हैं सबको डिटेक्ट कर लेता है। तो अपने आप को बहुत काबिल समझ रहा है, पैसा वाला लगता है, पैसे से पैदा हुआ है। दामाद को देना था तो 3-3 को बहाली लाए 1 साल में। जब घर में देने के बाद आएगा पैसा बांट रहा है कि बेरोजगार है लो 51,000 रुपया 2 साल तक। 10,000 बांट के वोट खरीद ना सकता है। अरे कौन ना तुम्हारा चालाकी जान रहा है। 7 करोड़ वोटर है जिसमें 1 करोड़ तू महिला के 10-10 हजार रुपया बांट रहा है। तो तू सोच रहा है कि सीधे सीधे वोट दे देगी। मत भूलो पैसों लेगी। तू जानता है ना औरत किसी का नहीं होती है तो पैसों लेगी, वोटर नहीं देगी। तू देख लेना तुम्हारा पैसा जीतता है कि सच्चाई जीतता है। इस बार तू देख तुम्हारा कायरता झलक रहा है। इतना जो झूठ बोल बोल कर सबको भ्रमित किया है। लास्ट में कह रहा है वैकेंसी नहीं देगा। जाओ रे जाओ, कैसा खानदान में पैदा लिया है, कैसा बाल बच्चा को तू शिक्षा देगा। थू है ऐसा शिक्षा मंत्री संतरी पे थू। अभी तुम्हारा पावर है तो दिखाना है ना पावर अपना, जितना दिखाना है दिखा दो। अरे हम लोग के कोई शिकायत नहीं रहती, तू हल्ला नहीं किया रहता। पिछले 6 मंथ से तू बहाली रहा है, बहाली ला रहा है। अगस्त में प्रक्रिया भी पूरा कर रहा है, बाद में आकर के तू बहाली नहीं दे रहा है। कितना माइंड के साथ खेलेगा रे। आंदोलन दबाने के लिए सैकड़ों पुलिस को खड़ा कर देते हो। करो ना खड़ा, कर लो, अभी तुम्हारा टाइम है। भूल जाओ 19, 20, 21 का टाइम जो गांधी जी अहिंसक रूप से आंदोलन करते थे। अभी हिंसा का ही बहरी गुंगी झूठा सरकार हिंसा किए हुए नहीं सुनने वाला है। गद्दार कहाँ के झूठा मुंह से बोल रहा है चुनाव बाद बहाली देगा। चुनाव में तू नहीं बहाली दे रहा है, चुनाव बाद तुम्हारा बाप देगा।